Hello everyone, hope you all guys are fine. Today I am going to tell you about the volleyball sport, its basic rules, regulations and fundamental skills. Before starting the class, let me tell you some important facts about the volleyball. Volleyball was introduced in USA in 1895 by William G. Morgan. He was an athletic director of YMCA. At the time, volleyball was called Mintonet, and later on in 1896 it was changed to volleyball. Next, FIVB. What is FIVB? FIVB stands for Federation Internationale de Volleyball. It was formed in 1947. Next, VFI. What is VFI? VFI stands for Volleyball Federation of India. It was formed in 1951. Next, volleyball became an Olympic sport in 1964 in Tokyo Olympic. Do you know? Officially, the volleyball is an indoor sport, but nowadays you can see people used to play it outdoor also. Now let me tell you about the court. What is court? Court, the place where matches are organized, called court. It is 9 meter wide and 18 meter long, which is divided into two parts. Means there are two different court of 9 meter into 9 meter for two different teams. Between these two courts there is a center line. Above the center line there is a net which is hanged with the help of two poles. The height of net is 2.43 meter for men and 2.24 meter for women. In each court there is an attack line which is divided the court in two zones, front zone and back zone. Distance of attack line is 3 meter from center line both the side. Okay, now let me tell you something about the ball. In the volleyball, we use a soft leather or soft synthetic fiber ball. Diameter of the ball is 65 to 67 cm and weight between 260 gram to 280 grams. Officials. Who are officials? Officials who those judge the match. There are two referee, two scorer and four linemen in this sport. Means total 8 officials are there. Okay, now I am going to tell you the basic rules of volleyball. First, there are 12 players in a team, but 6 players can play in a time. 6 playing one and 6 substitutes are there. On the court, 3 players on the front row means front zone and 3 players on the back row means back court. Means एक टीम में 12 खिलाड़ी होते हैं, लेकिन केवल 6 खिलाड़ी ही एक बार में कोर्ट में खेलते हैं, बाकी 6 प्लेयर सब्स्टिट्यूट होते हैं. ये सब्स्टिट्यूट तब चेंज किए जाते हैं जब कोई प्लेयर इंजर्ड हो जाए या फिर गेम की सिचुएशन के अनुसार भी चेंज किए जाते हैं. अब ये प्लेयर ग्राउंड में या कोर्ट में कैसे खड़े होते हैं? जैसा कि पहले बता दिया है, कोर्ट दो पार्ट में डिवाइड होता है, फ्रंट जोन और बैक जोन. तो फ्रंट जोन में एक रो 3 प्लेयर की होती है और एक रो 3 प्लेयर की बैक जोन में होती है. नेक्स्ट,
मैक्सिमम ऑफ 3 हिट्स पर साइट मींस एक बार में एक तरफ से केवल 3 हिट्स ही अलाउड होती हैं। यदि 3 से ज़्यादा हिट्स होती हैं तो फाउल करार दिया जाता है और पॉइंट अपोनेंट टीम को मिल जाता है। नेक्स्ट, प्लेयर मे नॉट हिट द बॉल ट्वाइस इन अ सेशन बट अ ब्लॉक इज नॉट कंसिडर्ड अ हिट मीन्स कोई भी प्लेयर एक बार में एक से ज़्यादा हिट मीन्स लगातार 2 हिट नहीं कर सकता है। यदि वह एक से ज़्यादा हिट करता है तो फाउल करार दिया जाता है, लेकिन ब्लॉक के समय ऐसा नहीं होता। ब्लॉक में एक प्लेयर, दो प्लेयर या दो से ज़्यादा प्लेयर एक साथ बॉल को टच कर सकते हैं और यह कंडीशन केवल अबव द नेट मतलब नेट के ऊपर ही होती है। नेक्स्ट इज, बॉल मे बी प्लेड ऑफ द नेट ड्यूरिंग अ वॉली एंड ऑन अ सर्व मीन्स बॉल को जब वॉली चल रही हो लाइन्स साइड लाइन और एंड लाइन के बाहर भी खेला जा सकता है, वह आउट नहीं होगी। इन द सेम टाइम सर्विस बॉल भी हम बाहर जाके खेल सकते हैं, लेकिन सर्विस बॉल में बेनिफिट यह रहता है यदि हम बॉल को लाइंस के बाहर नहीं खेलते हैं तो पॉइंट्स हमारी टीम को मिलता है, लेकिन कंडीशन यह रहती है कि बॉल हमारे शरीर के किसी भी अंग को टच होकर ज़मीन पर ना गिरे। नेक्स्ट इज, अ बॉल हिटिंग अ बाउंड्री लाइन इज इन मीन्स यदि बॉल खेलते समय या सर्विस के समय किसी भी लाइन को टच करती है तो वह इन मानी जाएगी मतलब बॉल कोर्ट के अंदर मानी जाएगी। नेक्स्ट इज, अ बॉल इज आउट इफ इट हिट्स एन एंटीना। व्हाट इज एंटीना? एंटीना साइड लाइन के ऊपर नेट से लगा हुआ होता है। नेट के ऊपर इसकी हाइट 80 सेंटीमीटर होती है। रैली के वक्त यदि बॉल एंटीना को टच करती है तो वह आउट करार दी जाती है। नेक्स्ट, इट इज लीगल टू कॉन्टैक्ट द बॉल विद एनी पार्ट ऑफ अ प्लेयर्स बॉडी बट इट इज इलीगल टू कैच होल्ड और थ्रो द बॉल मीन्स प्लेयर रैली के वक्त अपनी बॉडी के किसी भी पार्ट से बॉल को वन कॉन्टैक्ट खेल सकता है, लेकिन वहीं दूसरी ओर बॉल को कैच करना, होल्ड करना और थ्रो करना इलीगल माना जाता है। ओके, द नेक्स्ट इज सर्विस। द रैली स्टार्ट विथ सर्विस एंड इट इज योर फर्स्ट अपॉर्चुनिटी टू स्कोर द पॉइंट। इन सर्विस द प्लेयर हु कॉल्ड सर्वर विल गो बिहाइंड द एंड लाइन एंड ही विल टॉस द बॉल आफ्टर द रेफरीज विसिल। प्लेयर विल हिट द बॉल टू द अपोनेंट कोर्ट ओवर द नेट। कॉमनली देर आर टू टाइप्स ऑफ सर्विसेज यूज्ड बाय द प्लेयर्स विच आर अंडरआर्म सर्व एंड ये प्लेयर को अपनी कोर्ट के एंड लाइन के पीछे जाना होता है, प्लेयर बॉल को टॉस करता है और फिर उसे हिट करके अपोनेंट के कोर्ट में पहुंचाता है। जनरली दो तरह की सर्व प्लेयर्स द्वारा यूज की जाती हैं, जिसमें से पहली है अंडरआर्म सर्व और दूसरी है ओवरआर्म सर्व, जिसे हम टेनिस सर्व भी कहते हैं। सेकेंड स्किल इज रिसीविंग एंड पास। द एक्ट ऑफ प्लेइंग अ सर्व कॉल्ड रिसीविंग एंड इन द सेम टाइम बॉल विल बी पास टू द नेक्स्ट प्लेयर कॉल्ड पासिंग। देयर आर टू मेजर स्किल फॉर पासिंग एंड रिसीविंग। नंबर 1 फोर आर्म पास और रिसीव एंड सेकेंड इज
ओवरहेड पास और ओवरहेड रिसीव। मीन्स जो प्रतिक्रिया हम सर्विस की बॉल को खेलते हुए करते हैं उसे हम रिसीविंग या पास कहते हैं। यहाँ पर दो मुख्य प्रकार की रिसीविंग या पास होती हैं। पहली होती है फोरआर्म पास जिसे हम अंडर हैंड भी कहते हैं और दूसरी होती है ओवरहेड पास जिसे हम वॉली पास कहते हैं। फोरआर्म पास को डिक पास भी कहा जाता है। आफ्टर रिसीविंग द नेक्स्ट स्किल इज सेटिंग। सेटिंग इज एन ओवरहेड पास विद द स्पेसिफिक पर्पस सो दैट बॉल कैन बी फिनिश्ड इजीली। मीन्स बॉल को रिसीव और पास करने के बाद अगली स्किल होती है सेटिंग यानी कि बॉली बनाना। ये एक स्पेशल पर्पस के साथ ओवरहेड पास की जाती है ताकि बॉल को आसानी से फिनिश करके पॉइंट अर्जित किया जा सके। नेक्स्ट स्किल इज स्पाइकिंग और हिटिंग। हिटिंग द बॉल ओवर द नेट इनटू द अपोजिंग कोर्ट अफेक्टिवली एंड एग्रेसिवली। नाइसली फिनिश्ड स्पाइक इज वेरी डिफिकल्ट टू रिटर्न। स्पाइकिंग या हिटिंग में बॉल को अपोनेंट कोर्ट में बहुत ही बलपूर्वक हिट किया जाता है जिससे कि पॉइंट आसानी से अर्जित किया जा सके। स्पाइक या हिटिंग को स्मैश भी कहा जाता है। इसे इजीली रिटर्न करना या वापस करना या उसे डिफेंस करना आसान नहीं होता है। सो आवर नेक्स्ट स्किल इज ब्लॉकिंग। व्हाट इज ब्लॉकिंग? स्किल व्हिच इज यूज्ड टू स्टॉप द पावरफुल अटैक्स एंड टू गेन डायरेक्ट पॉइंट कॉल्ड ब्लॉकिंग। वन और मोर देन वन प्लेयर कैन ब्लॉक एट अ टाइम। मीन्स ब्लॉकिंग वो स्किल होती है जो पावरफुल अटैक्स को रोकने के लिए प्रयुक्त की जाती है। ब्लॉकिंग में एक समय में एक या एक से अधिक खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। और लास्ट मेजर स्किल इज डिफेंस। दिस स्किल इज अलॉट लाइक रिसीविंग एंड पासिंग इन इट्स एग्जीक्यूशन बट इट इज मच हार्डर टू प्ले डिफेंस देन टू रिसीव अ सर्व बिकॉज द अटैकर इज मच क्लोजर। मीन्स डिफेंस स्किल भी रिसीविंग और पासिंग स्किल के समान ही होती है लेकिन यह उससे हार्डर या कठिन होती है क्योंकि इसमें अटैकर डिफेंसर के काफ़ी नज़दीक होता है और बॉल की गति काफ़ी तेज होती है जिससे इसे खेलना आसान नहीं रहता है। होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड अबाउट द बेसिक स्किल्स ऑफ वॉलीबॉल। नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू वायलेशन इन द वॉलीबॉल। वायलेशन मीन्स एक्ट विच आर नॉट अलाउड ड्यूरिंग द मैच। द रिजल्ट ऑफ अ वायलेशन इज अ पॉइंट फॉर द अपोनेंट्स। सो द फर्स्ट इज contacting the ball illegally means lifting, carrying, throwing. Number 2, touching the net with any part of the body while the ball is in play. Number 3, contacting the ball over the net on opponent's court. Number 4, stepping on or crossing the service line during the serve. Number 5, when a server hits the serve under net or outside of the court, in that condition also point goes to opponent. There are some points to remember. Number 1, the match starts with toss and the set starts with serve. Number 2, there are 5 sets in each match and every set of 25 points in which a team needs 3 sets to win. Number 3, there is no time limit for match. Number 4, libero is a player who is master of defense skill. At last, there is a question for you.
The question is, volleyball is the national game of which country? If you know the answer, please write your answer in comment box. Please like, share and subscribe the channel. Thank you. That's all for today. Be happy, be healthy.